तो भाई ये है टाटा का 4221.T ट्रक। इसकी एक्स शोरूम प्राइस है अराउंड 39 लाख के समथिंग एक्स शोरूम प्राइस है। एक बार आप नियर बाई डीलर से भी कंफर्म कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको टाटा का 5000 सीसी का इंजन मिलता है, जो 4 सिलेंडर इंजन है और जो कि 200 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है और 850 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये आपको 27.5 फीट और 30 फीट के लोडिंग स्पैन के कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा। और यहाँ पे एक बार आप ओवरऑल लुक देख सकते हैं इसका। ये स्लीपर कैबिन के साथ आता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़रूर शेयर करना।